સમગ્ર પંથકમાં ભારે ચકચાર મચી જવા પામ્યો છે બાળકીની બલી ચડ્યા બાદ બાળકીના નાના ભાઈની બલી ચડાવવાની તૈયારી હતી નાના ભાઈને બલી ચડાવવા લઈ જવાતા ગ્રામજનોએ જોઈ જતા પોલીસને જાણ કરી હતી છોટાઉદેપુર જિલ્લાના બોડીલ તાલુકાના આ પાણેજ ગામની હચમચાવી તેવી ઘટના સામે આવી છે અને આ અંગે એસપી અગ્રવાલે શું કહ્યું જાણીએ Okay. नमस्कार बोडेली तालुका के पहाड़ेस गांव में एक हत्या की घटना बनी है घटना के अंदर जो पाड़ेस गांव में एक छोटी लड़की जिसकी उम्र चार साल से थोड़ी अधिक थी उसकी हत्या कर दी गई है घटना के अंदर सुबह के समय पे ऐसा हुआ कि जो फरियाद इस घटना में जिस महिला ने फरियाद दी है ज्योति बहन तड़वी उन्होंने फरियाद में लिखा है कि वो सुबह के टाइम कपड़े धोने के लिए अपना एक छोटा बेटा और अपनी बेटी के साथ बाहर निकली घर के तो उसी दरम्यान उनका पड़ोसी लाला भाई तड़वी आके उनकी लड़की को खींच के अपने घर के अंदर लेके गया और घर के अंदर ले जाने के बाद वहाँ पे उसके पास कोलाड़ी थी इसलिए ज्योति बहन ने बूमा बूम पाड़ के आसपास के लोगों को बुलाया लेकिन व्यक्ति के हाथ में कोलाड़ी होने की वजह से किसी ने भी घर के अंदर प्रवेश नहीं किया और जो दो तीन लोग जहाँ पे इकट्ठा हुए थे उनके सामने ही लाला भाई तड़वी ने उस छोटी बालिका की कोलाड़ी के साथ हत्या कर दी हत्या करने के बाद उस आरोपी ने लड़की को अपने मंदिर के सामने एक छोटा मंदिर बना हुआ है घर में उसके पास लेके गया और जो उसके गले पर जो कुलाड़ी मारने की वजह से जो खून आया था उस खून को लेके उनकी जो मंदिर की स्टेयर केस थे उसके ऊपर उन्होंने उस खून को चढ़ाया तो इस तरह की फरियाद ज्योति बहन ने दी है और उसके फरियाद के चलते हमने आरोपी को हिरासत में भी ले लिया है पूछताछ जारी है और अभी प्राइमरली ये मामला नरबली का लग रहा है क्योंकि उसने जो खून लेके मंदिर की सीढ़ियों पर चढ़ा है इस वजह से हम उस डायरेक्शन में तपास कर रहे हैं और किसी का इन्वॉल्वमेंट अभी तक सामने नहीं आया है और जैसे ही पुलिस को और जानकारी मिलती है कि इसका कोई और कारण है या नहीं है हम आपको बताएंगे लेकिन अभी ये मामला नरबली का लग रहा है और जो व्यक्ति है आरोपी वो थोड़ा विकृत प्रकृति का लग रहा है इस वजह से ऐसा हो सकता है कि उसने ये गुनाह किया है મારી છોરી રમતેલી હટથી નચકી લેજો ઉચકી લે જઈને પછી મેં હુવરાઈ દીધી અને કોરી મારીને એની બલી જરાઈ દીધી અને મારું નમ કોનતા રીતા દાદી